Hello students, in this video I am explaining you how to solve a linear programming problem which is of minimization type. So here I have taken a case of minimization. See, the question is, the linear programming problem is to minimize z value which is equal to 40x1 plus 24x2. And these two are the constraint equations which are given, 20x1 plus 50x2, that should be greater than equal to 4800, and then 80x1 plus 50x2, it should be greater than equal to 7200. And last is our non-negativity condition, that all the decision variables should be greater than equal to 0. Now how we will solve it? We will solve it using the big M method. So our first step is always the same as I have explained you in the case of maximization also, that first we need to check whether the right hand side values, they are positive or not, whether we have all the decision variable condition, that is non-negativity condition, valid or not. So here right hand side values are positive and decision variable are also greater than equal to 0, that is they are non-negative. So now we can move forward and can standardize our problem. So first step is always standardization of the statement or the problem. So how we will standardize? I have explained you the rules of conversion of these equalities, inequalities. So whenever in a constraint equation you are given a sign that is less than equal to, so we convert it by adding slack variable on the left hand side. If the sign of inequality is greater than equal to, then we subtract the surplus variable and add one artificial variable. If the signs are already they are equal to, then we have to add only the artificial variable. So these rules I have already explained to you, that how to convert, how to standardize the problem. So in this question, the constraint equations are having a sign of greater than equal to. That means we have to subtract the surplus variable and add the artificial variable. Surplus variable means that why we have a greater than equal to sign, because left hand side values, they are greater than the right hand side values. So if we subtract the surplus amount, then that can be equal to the right hand side. So if we subtract the surplus from the left hand side values, that will be equal to right hand side values. Why artificial variables are introduced? Artificial variables are introduced to obtain the initial feasible solution. As the name itself suggests, these variables are artificial in nature and they have no other purpose except to obtain the initial feasible solution. That is why the contribution of artificial variable is M. M means a very high, a very big value. That's why the name, the big M method. It means a very high value is assigned to artificial variables so that later on they are removed from the process of the solution when we are calculating the answers. So they are, when we are revising the tables, they are automatically removed from the question. तो आर्टिफिशियल वेरिएबल जो है प्रोसेस में वो बाहर निकल जाता है, आउटगोइंग वेरिएबल हो जाता है और उसकी जगह जो है हमारे एक्चुअल डिसीजन वेरिएबल्स जो हैं वो उनकी जगह ले लेते हैं. अगर किसी क्वेश्चन में आर्टिफिशियल वेरिएबल हमारे ऑप्टिमल सॉल्यूशन में आ जाता है, सो दैट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल बिकॉज इट विल गो अगेंस्ट द ऑब्जेक्टिव ऑफ द क्वेश्चन. सो
If in case there is an artificial variable in optimal solution, then that becomes a case of infeasibility. So now here we are explaining, I am explaining to you how to go about how to solve minimization, case of minimization using big M method. So when we are standardizing the problem, we must see what kind of signs are given here. So it is greater than equal to. So let's see how we will convert them. This will become, the first equation will become 20x1 plus 50x2. We will subtract the surplus variable and add the artificial variable. It will become equal to 4800. Similarly, our second equation will become 80x1 plus 50x2. The surplus variable will be subtracted and the artificial variable is added. This becomes equal to 7200. Our objective function will also change and it will become minimize z equals to, we have to write all the variables that we have introduced. So this will remain same, 40x1 plus 24x2, plus we will write the contribution of surplus variable, which is 0. So slack or surplus variable, dono variables ka jo hai contribution 0 rehta hai. Lekin artificial variable ka contribution kya hota hai? M. And we have to remember that in case of minimization, the contribution is positive M. And if it is a case of maximization, then artificial variable contribution is minus M. So artificial variable ka contribution jo hai, डिपेंड करता है कि हमारे क्वेश्चन का केस क्या है, मैक्सिमाइजेशन टाइप है या मिनिमाइजेशन. अगर मैक्सिमाइजेशन है तो नेगेटिव एम, और मिनिमाइजेशन है तो कंट्रीब्यूशन विल बी पॉजिटिव एम. सो दिस इज़ अ केस ऑफ मिनिमाइजेशन, द कंट्रीब्यूशन विल बी पॉजिटिव एम. सो प्लस एम ए वन प्लस एम ए टू. वॉट डज दिस एम मीन्स? एम इज़ अ वेरी बिग हाई वैल्यू, बट बिकॉज आर केसेस ऑफ मिनिमाइजेशन, तो बहुत हाई वैल्यू जो है नहीं होनी चाहिए. दैट्स वाई जब हम इसको सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को, तो ये आर्टिफिशियल वेरिएबल जो है यहाँ से निकल जाएंगे, क्वेश्चन में से निकल जाएंगे. सिमिलरली अगर हमारा केस मैक्सिमाइजेशन का हो, तो ये नेगेटिव एम वैल्यूज़ होंगी. नेगेटिव मीन्स हम तो मैक्सिमाइज करना चाह रहे हैं, बट आर्टिफिशियल वेरिएबल क्या कर रहे हैं, हमारी क्वेश्चन की जो वैल्यू है उसको मिनिमाइज कर रहे हैं, बिकॉज दिस इज़ अ वेरी बिग नेगेटिव वैल्यू. तो ये हमारे ऑब्जेक्टिव के साथ इन ट्यून नहीं है, हमारे ऑब्जेक्टिव को फुलफिल नहीं कर रहा. दैट्स वाई आर्टिफिशियल वेरिएबल्स विल बी रिमूव्ड फ्रॉम द क्वेश्चन ड्यूरिंग द प्रोसेस. और अगर ये रिमूव नहीं होते हैं, तो दैट मीन्स दिस इज़ अ इनफीजिबल सोल्यूशन, पॉसिबल ही नहीं होगा. एक तरफ तो हम मिनिमाइज करने की बात कर रहे हैं, और दूसरी तरफ अगर इस आर्टिफिशियल वेरिएबल की कोई वैल्यू आ जाती है, तो ये उसको मैक्सिमाइज करने पे लगा हुआ है. सो बोथ आर गोइंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन, विच विल बी इनफीजिबल. तो ये इनफीजिबिलिटी का केस बन जाता है. तो यहाँ पर इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी तक. तो लेट्स सी हाउ वी विल सॉल्व इट. सो फर्स्ट वी विल ऑब्टेन द इनिशियल फीजिबल सोल्यूशन. उसमें उस टेबल में हम क्या क्या वैल्यूज़ लिखते हैं, यहाँ पर सारे वेरिएबल्स के नाम आ जाते हैं, x1, x2, s1, s2 एंड a1, a2. ऊपर तो जितने भी वेरिएबल्स रहेंगे वो सब एज इट इज़ हर टेबल में यही रहेगा. यहाँ पर जो है बेसिस में आर वैल्यूज़ विल बी, इफ़ वी पुट x1, x2, s1 इक्वल्स टू 0, देन आर्टिफिशियल वेरिएबल a1, जो इसका पर्पस है इनिशियली सोल्यूशन लेके आना, तो वो यहाँ पे पर्पस सॉल्व हो जाता है. वी विल राइट a1 एंड a2, द वैल्यूज़ आर 4800 एंड 7200. द कॉन्ट्रीब्यूशंस आर m. वी विल राइट द कॉन्ट्रीब्यूशन वैल्यू हेयर ऑल्सो. यहाँ पर x1 का कॉन्ट्रीब्यूशन है 40, इसका है 24, इनका कॉन्ट्रीब्यूशन है 0, और इसका कॉन्ट्रीब्यूशन है m. In this box, we will write the coefficients value which are given in the constraint equation. तो x1 का contribution है, coefficient है 20, x2 का first equation हम देख रहे हैं, first equation में x2 का coefficient है 50,
एस वन इज हेयर इट इज माइनस वन, ओके. एस टू इक्वेशन में नहीं है, ए वन का कॉन्ट्रीब्यूशन कॉफिशेंट है वन, और ए टू इज ज़ीरो बिकॉज इट इज़ नॉट प्रेजेंट इन द इक्वेशन. नाउ सी द सेकेंड कंस्ट्रेंट इक्वेशन, हेयर एक्स वन कॉफिशेंट इज 80, एक्स टू कॉफिशेंट इज 50, माइनस वन, सॉरी एस वन तो है ही नहीं इसमें, सो दिस विल बी ज़ीरो, देन माइनस वन, ज़ीरो एंड वन. नाउ हाउ टू कैलकुलेट जेड जे, प्रोसेस इज सेम दैट वी मल्टीप्लाई दिस वैल्यू विद दिस, दिस वैल्यू विद दिस, एंड देन वी एड बोथ द वैल्यूज. सो दिस बिकम्स 20m एंड 80m, टोटल इज 100m. सेकेंड वैल्यू कैसे ऑब्टेन होगी, वी विल मल्टीप्लाई m विद 50, हेयर ऑल्सो m विद 50, दिस विल बिकम अगेन 100m. नाउ थर्ड इक्वेशन सी, दिस इज माइनस m, दिस बिकम 0, सो हेयर वी विल राइट माइनस m. सिमिलरली ऑल द वैल्यूज आर रिटन, दीज आर माइनस m, m एंड m. नाउ सी द कैलकुलेशन ऑफ जेड जे, डेल्टा जे. डेल्टा जे इज सी जे माइनस जेड जे. सी जे वैल्यूज आर गिवन हेयर, जेड जे वैल्यूज आर दीज, वी विल सब्ट्रैक्ट इट, सो दिस विल बिकम 40 माइनस 100m. वी कैनॉट राइट 60m बिकॉज 40 इज अ डिफरेंट वैल्यू एंड 100m इज अ डिफरेंट वैल्यू, सो स्ट्रेट अवे वी कैनॉट सब्ट्रैक्ट, सो वी विल राइट 40 माइनस 100m. देन दिस विल बिकम 24 माइनस 100m. नेक्स्ट विल बी 0 माइनस m, 0 माइनस माइनस m विल बी पॉजिटिव, 0 माइनस माइनस दिस विल बी पॉजिटिव, m माइनस m इज 0, m माइनस m इज 0. नाउ वी हैव टू सी वेदर दिस सॉल्यूशन इज ऑप्टिमम और नॉट. इन केस ऑफ मिनिमाइजेशन ऑप्टिमैलिटी कंडीशन क्या है, ऑप्टिमैलिटी कंडीशन है कि जो डेल्टा जे की वैल्यूज़ हैं, ये वाली जो वैल्यूज़ हैं, दे शुड बी ऑल पॉजिटिव और ज़ीरो. पर क्योंकि यहाँ पे सिर्फ ये दो पॉजिटिव हैं और ये ज़ीरो हैं, ये और ये जो है नेगेटिव वैल्यूज़ हैं, सो दैट मीन्स दिस इज़ नॉट अ नॉट दी ऑप्टिमल सोल्यूशन. सो वी विल रिवाइज द टेबल. हाउ वी विल रिवाइज इट, वी विल चूज द हाइएस्ट नेगेटिव वैल्यू. नाउ दिस इज द हाइएस्ट नेगेटिव वैल्यू हेयर, ये हमारी हाइएस्ट नेगेटिव वैल्यू है. तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो वेरिएबल है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग वेरिएबल है ये वाला, तो ये हमारा इनकमिंग वेरिएबल हो जाता है. एक्स टू विल बिकम इनकमिंग वेरिएबल. आउटगोइंग वेरिएबल निकालने के लिए क्या करेंगे, 4800 विल बी डिवाइडेड बाय 50, 7200 इज़ डिवाइडेड बाय 50. तो 4800 को 50 से डिवाइड करेंगे, सो आंसर इज 96. व्हेन 7200 इज़ डिवाइडेड बाय 50, इट बिकम्स 144. ओके, सो दिस कॉलम इज कॉल्ड की कॉलम. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट, इनकमिंग वेरिएबल तो हमारा आ गया है, हमें आउटगोइंग वेरिएबल निकालना है. आउटगोइंग वेरिएबल कैसे चूज होगा, ये जो रेशियोज़ कैलकुलेट करी हैं हमने, इन रेशियोज़ में से हमको देखना है विच इज़ द लीस्ट लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू. सो दिस वन इज़ द लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू. तो लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू के कॉरस्पॉन्डिंग जो वेरिएबल है, ये हमारा आउटगोइंग वेरिएबल है. और ये वाली जो रो है, ए वन वाली जो रो है, दिस इज़ अवर की रो, एंड 50 बिकम्स द की एलिमेंट. 50 की एलिमेंट कैसे बना, जहाँ पे की रो और की कॉलम इंटरसेक्ट करते हैं, दैट एलिमेंट इज़ अवर की एलिमेंट. नाउ सी हाउ वी विल रिवाइज द टेबल. यहाँ पर वेरिएबल्स सेम रहते हैं, इनका कॉन्ट्रीब्यूशन भी सेम रहेगा, 40, 24, 0, 0, m, m. अब क्योंकि a1 हमारा आउटगोइंग वेरिएबल है और उसकी जगह x2 आ गया है, तो वी विल राइट हेयर x2.
A2 is as it is, so we will write A2 here. Their contributions are 24 and M. Now to obtain this row, सबसे पहले जो की रो होती है वही नई टेबल जो रिवाइज टेबल होती है हमें वही सबसे पहले लिखनी है. तो वो कैसे आएगी, वी विल डिवाइड द होल रो बाय द की एलिमेंट. तो की एलिमेंट है हमारा 50, तो इससे पूरी रो को डिवाइड करेंगे. दैट मीन्स 20 डिवाइडेड बाय 50, 50 डिवाइडेड बाय 50, ये सब 50 से डिवाइड हो जाएंगे तो हमारी न्यू रो आ जाएगी. सो दीज वैल्यूज़ वी विल राइट हेयर, 2/5, 1 - 1/50, 0 - 1/50, and 0, and this is 96. Now how we will obtain these values? तो इसके लिए हमें कुछ operations करने होते हैं. Operations कैसे करते हैं, सबसे पहले हम old row यानी जो पुरानी table है उसमें जो A2 की values हैं, क्या क्या values हैं A2 की, 80, 50, 0, माइनस 1, 0, 1 एंड 7200. तो पहले हम ये वैल्यूज़ यहाँ पे लिखेंगे. सो दीज वैल्यूज़ आर 80, 50, 0, माइनस 1, 0, 1, 7200. उसके बाद हम न्यू रो कहाँ पे, हमारी रिवाइज टेबल में. इस रिवाइज टेबल में हमारी ये नई रो बनी हुई है, तो ये वाली वैल्यूज़ हम लिखेंगे. सो दिस इज़ 2/5, 1 - 1/50, 0 - 1/50, 0 एंड 96. अब इसको हमें एक वैल्यू से मल्टीप्लाई करना है. हमें कौन सी, ये की एलिमेंट था हमारी पहली टेबल में, की एलिमेंट वॉज दिस. तो इसके नीचे वाली वैल्यू को ज़ीरो करना है. की एलिमेंट को जो हमारी रिवाइज टेबल होती है उसमें इसको वन वैल्यू लानी होती है और जो बाकी की वैल्यूज़ हैं वो ज़ीरो करनी होती है. तो इसके नीचे वाली वैल्यू जो है ज़ीरो करना है. तो हमें सेकंड वैल्यू जो है ज़ीरो चाहिए, यहाँ पे हमको ज़ीरो लेके आना है. तो ये ज़ीरो कैसे आएगा, अगर इसको -50 से मल्टीप्लाई करते हैं तो. सो दिस विल बिकम इसको -50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो दिस वैल्यू विल बी -20. दिस इज़ -50, दिस इज़ 1, 0, -1, 0, -4800. अब वैल्यूज़ हम कैलकुलेट करेंगे कैसे, जो हमारी A2 की वैल्यूज़ हैं, ये A2 की वैल्यूज़ कैसे आएंगी, इस ओल्ड रो में ये रिवाइज्ड न्यू रो जो है ऐड करेंगे. सो 80 - 20, 60, 50 - 50, 0, दिस वैल्यू विल बी 1, दिस इज़ -1, दिस इज़ ऑल्सो -1, 1 एंड 2400. So we will put these values here, 60, 0, 1, -1, -1, 1 and 2400. Now calculate the delta j. Delta j is 24 multiplied by 2/5 plus m multiplied by 60. So this becomes 48/5 plus 60m. Next value will be 24. This will be 24/50 minus m. This is m. This is 24/50 minus m. And this will be m. So you understand the process that we have to multiply this with this, this with this, and add the values. Again, this will be multiplied with this, this will be multiplied by this, the values will be added and we obtained the ZJ. Now we have to calculate delta J. Delta J will be calculated by subtracting CJ and ZJ. So CJ में से ZJ हमको subtract करना है. So first is 40 - 48/5 plus 60m. तो इसको subtract करेंगे तो value आ जाएगी 152/5 minus 60m. साइन चेंज हो जाएगा इसका. देन 24 - 24 विल बी 0. नेक्स्ट 0 - 24/50 माइनस m, दिस विल बिकम m, इसका साइन चेंज हो जाएगा, दिस विल बिकम पॉजिटिव -24/50.
then 0 minus m will be minus m. M minus this will become 2m minus 24 by 50, and m minus m will be 0. Now again check whether this answer is optimal or not. Now these values are positive. ये भी positive है, ये 0 है, ये भी positive है, ये भी 0 है. But these are negative. ये negative value है और एक ये negative value है हमारी. Highest negative value कौन सी है हमारी? -60 m वाली. Because m is a very big value, तो उसमें हम कुछ भी add करेंगे या subtract करेंगे तो वैल्यू जो है वही रहनी है, वो चेंज नहीं होगी. तो ये एक नेगेटिव वैल्यू ही रहेगी, इसमें चाहे आप कितना भी कुछ भी ऐड करिए ये भी नेगेटिव वैल्यू रहेगी. लेकिन हाईएस्ट नेगेटिव कौन सी है? ये वाली. दिस इज़ दी हाईएस्ट नेगेटिव. तो हाईएस्ट नेगेटिव वैल्यू के कॉरस्पॉन्डिंग जो वेरिएबल होता है दैट इज़ एक्स वन, वो हमारा इनकमिंग वेरिएबल रहता है. आउटगोइंग वेरिएबल निकालने के लिए हमें रेशियोज़ कैलकुलेट करनी होती हैं. वो रेशियो कैसे कैलकुलेट होंगी? इससे और इससे जो है इन वैल्यूज़ को डिवाइड करेंगे. सो 96 डिवाइडेड बाय 2/5 मींस मल्टीप्लाइड बाय 5/2. तो ये जो वैल्यू आ जाएगी दिस विल बी 240 एंड दिस विल बिकम 40. लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू इज़ दिस वन. सो इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो वेरिएबल है A2, दिस इज़ अवर आउटगोइंग वेरिएबल. देखिए आर्टिफिशियल वेरिएबल जो थे A1 और A2, दोनों जो है क्वेश्चन से बाहर हो जाएंगे. अब A2 की जगह X1 आ जाएगा. तो जो हमारी रिवाइज टेबल बनेगी, सो इन दिस रिवाइज टेबल वी विल राइट हेयर X1, X2, S1, S2, A1 एंड A2. यहाँ पर जो है इधर वेरिएबल वही है X2. अब A2 की जगह जो है X1 आ गया है. इनका कॉन्ट्रीब्यूशन भी यहाँ पे लिखेंगे हम. X2 का कॉन्ट्रीब्यूशन है 24 और X1 का कॉन्ट्रीब्यूशन है 40. नाउ वी विल कैलकुलेट द वैल्यूज. सबसे पहले हमारा की रो देखिए, की एलिमेंट इज 60. तो नई रो निकालने के लिए X1 निकलेगी सबसे पहले. तो निकालने के लिए पूरी रो को 60 से डिवाइड कर देते हैं. तो ये हमारी न्यू रो आ जाएगी. तो ये वैल्यूज़ यहाँ लिखेंगे. दिस विल बी 1, दिस इज़ 0, 1/60, -1/60, -1/60, 1/60 एंड 40. टू कैलकुलेट दीज वैल्यूज वी विल हैव टू डू दीज ऑपरेशंस. इसी तरह के सिमिलर ऑपरेशंस हमको करने हैं, तो वो हम यहाँ करते हैं. सबसे पहले ओल्ड रो लिखेंगे. पुरानी टेबल में जो वैल्यूज़ हैं, पुरानी टेबल में X2 वाली की क्या वैल्यूज़ हैं देखिए. ये हमारी पुरानी टेबल है, इसमें X2 की वैल्यूज़ हैं ये. तो सबसे पहले इन वैल्यूज़ को लिखेंगे, दैट इज़ 2/5, 2/5, 1, -1/50, 0, 1/50, 0 एंड 96. नाउ वी विल राइट द न्यू रो. दिस इज़ अवर न्यू रो. The values are 1, 0, 1/60, -1/60, -1/60, 1/60 and 40. अब इसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे जिससे कि हमारी ये वाली वैल्यू जो यहाँ पे जो वैल्यू है ये ज़ीरो आ जाए. हमें यहाँ पे वाली वैल्यू ज़ीरो करनी है. तो अगर इसको -2/5 से मल्टीप्लाई करते तो आर पर्पस विल बी सॉल्व्ड. -2/5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिवाइज्ड रो क्या हो जाएगी? -2/5. ये वाली रो जो है बदल के रिवाइज्ड न्यू रो बन जाएगी.
this will be 0, this will become minus 1 by 150, this will be plus 1 by 150, 1 upon 150, minus 1 upon 150, and this is minus 16. Now we will subtract, or you can say add these from this. So 2 by 5, ye 2 by 5 se cancel ho gaya. This will be 1. This will become minus 4 by 150. और उसको फर्दर हम रिड्यूस करें तो ये माइनस 2 by 75 हो जाएगा. दिस इज़ 1 upon 150, दिस विल बी 2 by 75, माइनस 1 upon 150, 96 में से 16 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 80 आ जाएगा. अब इन वैल्यूज़ को हम अपनी टेबल में लिख देते हैं. 1 minus 2 by 75, 1 upon 150, 2 by 75, minus 1 upon 150, 80. Now we will calculate ZJ. ZJ will be this multiplied by this is 0, this is 40, 24, 2 by 75, this will be 76 by 150, this will become minus 2 by 75, and this will become 76 by 150. Delta J will be CJ minus ZJ. So 40 minus 40 is 0, 24 minus 24 is 0, this is minus 2 by 75, this is 76 by 50. M minus this is 2 by 75, M minus 76 by 150. अभी भी देखिए हमारी सारी पॉजिटिव वैल्यू नहीं आई है, ये एक नेगेटिव आ गई है. तो दैट मीन्स दिस इज़ नॉट एन ऑप्टिमल सोल्यूशन. सो वी विल अगेन रिवाइज द टेबल एंड नाउ सी व्हाट विल बी द वैल्यूज. सो दिस विल बी द इनकमिंग वेरिएबल. ओके, to calculate outgoing variable we have to calculate ratios. Ratios calculate करने के लिए 80 will be divided by minus 2 by 75. Now minus means this will be a negative value, and here it is multiplied by 60, that is 2400. Now while we are deciding the outgoing variable, we choose the least positive value among the ratios. तो लीस्ट पॉजिटिव, एक ही वैल्यू पॉजिटिव है तो यही हमारी लीस्ट पॉजिटिव हो गई. तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो वेरिएबल है ये हमारा आउटगोइंग वेरिएबल है. तो एक्स वन निकल जाएगा यहाँ से और उसकी जगह एस वन आ जाएगा इन आवर न्यू टेबल. तो यहाँ पर वैल्यूज सेम है, एक्स वन एक्स टू एस वन एस टू ए वन एंड ए टू. सी जे वैल्यूज़ आर ऑल्सो सेम, 40 24 0 0 एम एम. हेयर इट इज़ एक्स टू, वो एज इट इज़ रहेगा. एक्स वन की जगह जो है एस वन आ गया और उसका कॉन्ट्रीब्यूशन है 0. नाउ दिस वॉज अवर की रो, और हमारा की एलिमेंट क्या हो गया, दिस इज़ अवर की एलिमेंट. अब 1 upon 60 से इसको पूरी रो को डिवाइड करेंगे तो हमारी न्यू रो आ जाएगी. सो दिस बिकम 60 0 60, -1 -1 1 एंड 2400. To obtain these values, similar operations will be done. So we will write old row. Old row हमारी क्या है, our old row is, we will see in the previous table, what are the values. These are the values 0 1 minus 2 by 75. So these are the values we will write here. 0 1 minus 2 by 75, 1 upon 150, 2 by 75, minus 1 upon 150, and 80. This is the values in the old table, and the new row in the new table is 60
0, 60, minus 1, minus 1, 1 and 24, 100. We have to make this third value equals to 0. And this will become 1. This is not 60, this is 1. हमें ये वाली वैल्यू जो है ज़ीरो करनी है. सो सी व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू दिस इज वन नॉट ज़ीरो, ये वन है. तो इसको अगर 2/75 से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दें तो हमारी ये वाली वैल्यू जो है ज़ीरो हो जाएगी. सो लेट्स डू दैट. तो रिवाइज्ड रो क्या बन गई हमारी, रिवाइज्ड रो अगर इसको 2/75 से मल्टीप्लाई करें सो दिस बिकम्स 8/5, this becomes 2/75, this also 2/75, this becomes -2/75, this also -2/75, 2/75 and 2400 will become 64. Now we have to add these. रिवाइज्ड रो जो है ओल्ड रो में ऐड करेंगे. 0 + 8/5 इज 8/5. 1 दिस इज 1 एंड दिस इज 0. सो दिस बिकम्स 1. रिटन करेक्टली ना, ये तो 0 हो गया ना. दिस मल्टीप्लाइड बाय दिस इज 0. So 1 + this becomes 1. Next will be 0. The next value will become 1/150 -2/75. This will become -1/150. The next value will become 0. These will cancel out. Then 1/150 and last 80 + 64 is 144. So we will write these values here. So this is 3/150, that means 1/50. Now we will write these values. This will become 8/5, 1, 0, -1/150, 0, 1/50, and this is 144. Now calculate ZJ values, multiply this with this and this will, ये 0 है तो ये सारा तो 0 ही हो जाएगा. So we simply have to multiply this with this and the values we have write here. So 24 multiplied by 8/5, value is 192/5. This will be 24, this is 0, -24/150, this is 0, this is 24/50. Calculate delta G, 40 -192/5, this becomes 8/5. 24 - 24 is 0, then 0 - 0 is also 0. 0 - 24/150 is 24, ये पॉजिटिव हो जाएगा. आप इसको फर्दर भी रिड्यूस कर सकते हैं. m - 0 इज m - 24/50. नाउ सी ऑल द वैल्यूज आर पॉजिटिव हेयर. ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, पॉजिटिव 0, 0 एंड पॉजिटिव. दैट मीन्स दिस इज अवर ऑप्टिमल सोल्यूशन, ये हमारी ऑप्टिमैलिटी कंडीशन फुलफिल कर रहा है. तो ये सॉल्यूशन हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन है. इस ऑप्टिमल सॉल्यूशन में देखिए वेरिएबल्स की क्या क्या वैल्यू आई है. सो वी हैव टू राइट द वेरिएबल्स, ऑल द वेरिएबल्स एंड देयर वैल्यूज एंड देन वी हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ जेड. सो एक्स वन इज़ नॉट इन द क्वेश्चन. यहाँ पे बेसिस में
जो भी वेरिएबल्स हैं सिर्फ उन्हीं की ये वैल्यूज़ आई हुई हैं, बाकी सभी वेरिएबल्स की वैल्यू क्या हो जाती हैं, ज़ीरो. सो एक्स वन इज़ ज़ीरो, एक्स टू इज़ 144, एस वन इज़ 2400, एस टू इज़ ज़ीरो, दीज आर ऑल्सो ज़ीरो. नाउ द जेड इज 40x1 प्लस 24x2 प्लस 0s1 प्लस 0s2 प्लस ma1 प्लस ma2. दिस वॉज अवर z. तो x1 ज़ीरो है, सो दिस विल बिकम ज़ीरो. 24 मल्टीप्लाइड बाय 144, ये 2400 है पर ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो. दिस दीज ऑल विल बिकम ज़ीरो. सो द वैल्यू वी हैव टू मल्टीप्लाई बाय दिस, दिस बिकम्स 3, 4, 5, 6. सो दिस इज़ द आंसर्स, द वैल्यू ऑफ जेड एंड दीज आर द वैल्यू ऑफ द वेरिएबल्स. दीज टू वेरिएबल्स, दीज वर इन द बेसिस, सो दे आर कॉल्ड बेसिक वेरिएबल्स एंड ऑल दीज वेरिएबल्स आर नॉन बेसिक वेरिएबल्स. So that is how we solve a case of maximization. That is all from my side. Thank you.